रहनुमा खतीब आले मोहम्मद वकील विलायत अमीर अल मोमिनीन शहनशाह जिक्र फजाइल मसाइब बहर अल मसाइब किबला बाबा सैयद अनीस रजा नकवी लिया अपने मखसूस अंदाज में जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएंगे और इनके फौरन बाद खतीब आले मोहम्मद जनाब सैयद अली बादशाह साहब और उनके बाद खतीब वकील विलायत अमीर अल मोमिनीन खतीब नौजवान जनाब आसिफ रजा ज़ैनबी हवेली कुरंगा और आखिर पर बहर उल मसाइब जनाब मुबशर हसन अस्करी कबीर वाला आज के इस अजीम शान मजलिस अज़ा से खिताब फरमाएंगे। बावाज़े बुलंद सलवात हवाई गालिब व ताअती कलील व मासियती कसीर व लिसानी मुकर्रम बिज़ुनूब फकैफा हीलती या सत्तारल उयूब या अल्लामल उयूब या काशिफल कुर्रूब इग़फिर ज़म्बी कुल्लहा बेहरमत मोहम्मद व आल मोहम्मद या गफ्फारो या गफ्फार बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्म अर्ज़ुक़ना ज़ियारत अल हुसैन अलैहिस सलाम व हज बैतक अल हराम व शफ़ाअतहु यौम अल क़ियामा। اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر والمدة في عمره ان دعاء مدي قبولیت واسطے خاندان تطہیر تے صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على النبي الأمي قرشي الأبطحي المكي المدني العربي السراج المضيء والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة الرسول المصدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد محبوب إله العالمين الصلوات الذي كان المعراج سفره والبراق مركبه
وَسِدْرَةُ الْمُنْتَهَى مَنْزِلَهُ وَقَبَ قَوْسَيْنِ أَوْدْنَا مَقَامَهُ وَقَالَ كُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمَ بَيْنَ الْمَاءِ وَالتِّينِ صَلَوَاتُ الَّذِي فِي التَّوْرَاةِ اشْتِهَارُهُ وَفِي الْإِنْجِيلِ أَذْكَارُهُ وَفِي الزُّبُورِ أَوْصَافُهُ وَفِي الْقُرْآنِ إِعْلَانُهُ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النظر إلى وجه علي عبادة صلوات سلطان الانبیاء نے فرمایا النظر الى وجه علی عبادت چہرہ علی دیکھ سے عبادت خدا دی بیٹھا کرے گا چہرہ علی دا النظر الى وجه علی عبادت چہرہ علی دا عبادت خدا دی سارے بولو نا چہرہ علی دا عبادت یا رسول اللہ جنہ لوگاں نے امیر المومنین دے دور وچ زندگی گزاری ابو ذر قمبر مقداد سلمان انہاں تا مولا دا چہرہ ڈٹھا تے اساں آئے ہیں 1400 سال بعد جڑے لوگ مولا دے دور وچ نن مسجد کوفہ چ نن انہاں مولا نو نہیں ویکھیا کیا اس عبادت تو محروم ہو گئے فرمایا نہیں نہیں ذکر و علی عبادت تو ذکر علی چکر سمجھے اللہ دی عبادت بیٹھا کرے گا ذکر و علی عبادت علی دا ذکر اللہ دی عبادت میرا محترم چہرہ علی دا اللہ دی عبادت کیا مطلب ہے امیر المومنین دو ایک سو اللہ دی عبادت ذکر علی پہ کریں دے ہو اللہ دی عبادت جس حوالے نال جس پہلو نال جس رخ نال امیر المومنین علی دو ویکھ سو میری طرف ویکھنا مومنین کرام جس پہلو نال جس حوالے نال امیر المومنین علی دو ویکھ سو علی دی ذات وچ علی نظر نہ آسی بلکہ فقط خدا نظر آسی علی دا ہر عمل خدا دی خاطر علی ہاتھ چاہے خدا دی خاطر علی قدم چاہے خدا دی خاطر علی کہیں دا سار تان نالوں لہایا ہے تاں بھی خدا دی خاطر جے پکڑے ہوئے کو چھوڑ دیتا ہے تاں بھی خدا دی خاطر اپنے ذاتی غصے دی خاطر نہ علی کہیں کو مارے نہ چھوڑے جدانی امیر المومنین علی دی زندگی دو ویک سو تھانو فقط خدا نظر آسی حالانکہ میدان خندق ہے اور جس ویلے امیر المومنین علی نے دشمن ازلی عمر بن عبد بود آ کے اس نے گھوڑے نو ایڑ ماری تے سوڑی جا تو اس نے اپنا گھوڑا داخل کر گدا تے پاک پیغمبر دے خیمے دے دروازے تے آ کے گستاخی کی تو اس تے آہدے اے محمد کوئی ہے یو جیاں تکڑا پہلوان جہن دی تلوار جتنی طاقت ہووے جو میں نو جہنم بھیجے یا کوئی جنت ونجڑ دا شوقین بیٹھا ہووے تا میں نو آوے مایو کو جنت پہنچا چھوڑا جس ویلے بار بار او آدھا پے وہ اٹھا جڑا نیت اٹھدا ہا آئے ہائے پاک پیغمبر نے اشارہ کر کے فرمایا یا علی بیٹھ جاؤ انہاں دا شوق شہادت میں ویکھنا چاہندا ہاں
मेरा मोहतरम जिस वेले गुस्ताखी वधिए ते आधे कोई नहीं रह गया जरा मेरे मुकाबले चावे हल में मबारिज नबियां दे सुल्तान ने फरमाया मन ले हाजल कल्ब कौन है ई कुत्ते दा मुंह बंद करन वाला। मेरा मोहतरम नबियां दा सुल्तान कायनात दी रहमत जेंदे चेहरे ते हमेशा जमाल होंदे जलाल नजर नहीं आता। नबी ने ऐसा लफ्ज इस्तेमाल क्यों फरमाया? नबी ने उस एक बंदे को नहीं आखा जरा आया खड़ा हा, बल्कि नबी ने कयामत तक एक कायदा दसाए कुलिया दसाए कानून दसाए कि जेड़ा बंदा जिस वेले भी नबी दे दरवाजे ते आके उच्चा अलैंदा पिया होवे बंदा नहीं होदा कुत्ता होदा है। पैगंबर दे दरवाजे ते आमना ला तरफाउ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी आए ईमान वालो कदा थोड़ा लहजा नबी दे लहजे तो बुलंद न होवे। जेड़ा अल्लाह कुरान ही चाहता पाए कि थोड़ी आवाज मेरे मुस्तफा दी आवाज तो बुलंद न होवे। जेड़ा मोमिन दी आवाज उच्ची आवाज मुस्तफा दे सामने बर्दाश्त नहीं करेंदा कहीं काफिर दी उच्ची आवाज किवें बर्दाश्त कर सकदा है। तो मेरा मोहतरम याद रखना अमीरुल मोमिनीन गए ई दुश्मन खुदा को पकड़ा सीने ते गोडा रखा सुन दे बैठे हो ना। ये फर्द तो कुछ नहीं इसने अपना नजिस लुआब अमीरुल मोमिनीन दी तरफ फेंका अली नो गुस्सा आया अली ने पकड़े हुए नो छोड़ दिता। नबी दे खैमा दे विच जरा इज़्तिराब आया या रसूल अल्लाह हजार नाल कल्हा लड़न वाला आमर बिन अब्द वद अली ने पकड़ के गिरा के सीने ते सवार होके छोड़ दिता। नबियां दे सुल्तान ने फरमाया घबराओ नहीं जेले अबू तालिब दा बचड़ा अली वलसी मैं तुहाडे सामने पुछसा या अली पकड़े हुए को छोड़ा क्यों हाने? छोड़न दे बाद पकड़ के भला मारा क्यों हाने? बस मेरा मोहतरम गल लंबी न करा नतीजे वाले पासे आवना चाहदा। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने कुछ देर दे बाद वत इस दुश्मन खुदा नु जमीन ते सट्टा अली ने इस दा सर तन नालों जुदा कीता ते मौला बड़े फखर ते नाज नाल जमीन ते टुरदे आंदन ते एक मुनाफिक दी मुनाफकत अली रग फड़की ये वही भेड़ी रग होंगी ने मुनाफकत आली ये जरा फड़कन पे वे तो आराम नहीं करें दी इंदे उत्ते कोई नऊ डेवना पौद समझ आती पी है मेरी सरेके दी आए रग फड़की या रसूल अल्लाह अली तो बड़े नाज ते नखरे ते तकबर दे नाल टुरदा दे। नबी ने फरमाया मुँह बंद कर अज अली उवें कदम पिया चाहते ते रख दे जिमें अल्लाह अली को टुरना देखना चाहता है। अली दा हर कदम मर्जी खुदा दे मुताबिक जिस वेले करीब हैं या अली परेशान इन मेरे सजान पकड़ा होया दुश्मन छोड़ा क्यों हिने? छोड़न दे बाद पकड़ा क्यों हिने? वत सर तन नालों जुदा क्यों कितने? अली मौला ने जड़ी वजह बयान फरमाई या रसूल अल्लाह जिस वेले मैं उन्दे सीने ते सवार होया उसने ऐसी हरकत की है जो मैं अली नु गुस्सा आ गए। अलहुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह अली मुहब्बत करें दे ता भी खुदा दी खातिर जे कहे नाल नफरत करें दे ता भी खुदा दी खातिर। मैं चाहता हम के मेरी इबादत खालिस खुदा दी खातिर होवे दुश्मन खुदा समझ के मारा अपना गुस्ताख समझ के न मारा। लिहाजा मैं छोड़ दिता जना मेरा अपना गुस्सा ठंडा हो गया इलाही गुस्सा आया मन शमशीर बरई खुदा में जनम अली अपनी जात दी खातिर कहीं को नहीं मरेंदा जदनी मरेंदा खुदा दी खातिर मरेंदा है। अली अपने दुश्मन को छोड़ देंदा है खुदा दे दुश्मन को नहीं छुड़ेंदा। और अल्लाह ने भी यही अमीरुल मोमिनीन दे नाल आँखों चा बाहमी मुजाकरा आखो बाहमी ताल्लुक आखो बाहमी सौदा आखो कि अली अल्लाह दे दुश्मन को नहीं छुड़ेंदा ते अल्लाह अली दे दुश्मन को नहीं छुड़ेंदा।
मेरा मोहतरम जेड़ा ही दुश्मन खुदा है वो ही दुश्मन अली है, जेड़ा अल्लाह का ना फरमान है वो ही मौला अली का ना फरमान है। गल गल समझ आती पी है मोमिनीन कराम, तो लिहाजा चेहरा अली दा देख सो इबादत खुदा दी, जेड़े पासों ही देखो अली चो अली नज़र नहीं आता, खुदा नज़र आंदा है। जिक्र अली यन इबादत, जिक्र अली दा इबादत खुदा दी क्या मतलब, तुसा या अली दी सखावत बयान पे करें देवे, या शुजात बयान पे करें देवे, या इल्म बयान पे करें देवे। जिस वेले बंदा फजाइल पढ़ता है कोई ना कोई सिफत ही बयान करें दे ना, जेड़ी सिफत ही तुसा अमीरुल मोमिनीन अली दी बयान करें दे पे हो, सो अली दी हर सिफत ही तुहानू खुदा दा कसीदा नज़र आसी, खुदा दी शान नज़र आसी, खुदा दी इताअत नज़र आसी, ते अल्लाह दे दीन दा अली मुहाफिज नज़र आसी। हाँ या रसूल अल्लाह, अगर मैं यो जही नगरी च पहुँचा जिथा मैं जबान ते जिक्र अली ना आन सकदा होवा, वत कोई बिया हल। अगली हदीस च नबिया दे सुल्तान ने हर मुश्किल दा हल बयान च फरमाया, हुब्बो अली जन इबादा, अली को निवी डिठा अली दा जिक्र नहीं कर सकदा, हुब्बो अली जन इबादा तो दिल च अली दी मोहब्बत चरक, अल्लाह दी इबादत भी करेंदा है। नज़रो इला वजह अली यन इबादा, हुब्बो अली यन इबादा, जिक्रो अली यन इबादा, तभी तो घबरा दिया तो नहीं पया ना। मेरा मोहतरम नबिया दे सुल्तान ने फरमाया, लव अन रियाजा अकलामन, दुनिया जहान दे सारे दरख्त च कट्टो ते कलमा च बनाओ। कलमा बने दे अवे कोई ना, आए स्कूलों के अंदर एक कलमा जरिया घड़ी दिया हन, आए लव अन रियाजा अकलामन, दुनिया जहान दे सारे दरख्त कलमा बन वन, वल बहरा मैदादन ते जितने दरिया ते नहरा पया बांधियन, ए सियाही ही बन वन, बल इनसो हुसाब, दुनिया दे अंदर सत अरब इंसान इन ते सारे लिखण बह वन, वल जिन्ना कुताब ते सारे जिन हिसाब ते बह वन, मा अहसव फजाइल अली इब्न अबी तालिब, कलमा त्रुट सकदे हैं, दरियावां दे पानी स्याही बन के मुक सकदे हैं, जिन और इंसान दी जिंदगी मुक सकदी है, अबू तालिब दे बचड़े दे फजाइल नहीं मुक सकदे। जनों अल्लाह ने अली बनाया वो कितना बुलंद हो सी, जनों अल्लाह ने बुलंद बनाया तभी तक घबराइया तो नहीं वे बैठिया। मोमिनीन कराम, फारसी दा इक शेर है, किताब फजल तुरा आबे बहर काफी नीस, आए मेरा मौला तेरी फजीलत आली किताब चा के मैं दरिया दे किनारे वंज बावा, ते क्या करा दरिया दे किनारे वंज के क्या करा, सरे अंगुश्तरो तरकुनम वसफ है बेशुमारम, मेरा होर कोई कम नहीं फजीलत अली आली किताब चा के दरिया दे किनारे वंज बावा, ते ए ए ए अपनी उंगल तर कर करके फकत वर्क गर्दानी करें दा रामा, सरे अंगुश्तरो तरकुनम वसफे बेशुमारम, आदे सिर्फ अंगल तर करके वर्के पलटें दा रामा, गिणदा ना पलटें दा रामा, आदे दरियावां दा पानी मुक सकदे फजीलत किताबे अली दे वर्के नहीं मुक सकदे। जे को अल्लाह ने इतना बुलंद बनाया होवे तभी तो घबरांदे तो नहीं पईआ। या अली ओ अंता मिसलुल काबा, ए अली तू इवें का इवें पाके जिवें ई धरती ते काबा पाक है। हाँ काबे दी तामीर इफ दुनिया दा पहला घर, इन्ना वाला बैतिन वज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता, ओ नौजवानो मोमिनीन ए पहला घर जड़ा मक्के बने, ए पहला घर इंदे बनावण वाला मिस्त्री भी मासूम है ते मजदूर भी मासूम है। हाँ हज़रत इब्राहिम और जनाब इस्माइल बनावण वाले कि जिस वेले दीवारां बुलंद हो गई तो जरूरत पै गई एक बे बंदे दी कि उम्मत दे कुछ अफराद आमन, तुसा जानदे वी कदा मकान घर बनाए होसने कि जिस वेले दीवारां बुलंद थी वञन तवत बिल्डिंग मटीरियल पत्थर सीमेंट चूना गारा
हैं बत इन्हों के ढेर सारे बंदा की जरूरत होंगी है जेड़े ऊंचाई तक माल पहुँचावेन। तो लिहाजा हज़रत ने इरादा किया कि मैं उम्मत का कोई फर्द सदा जेड़े आके मेरी मदद करें। वही दी डोर हली नहीं मेरा खलील, ये पहला घर रे हिदायत वास्ते मैं अल्लाह चाहता इसकी तामीर च किसी गैर मासूम का हाथ न लगे। ते परवरदिगार अल्लाह दीवारा बुलंद इस्माइल नौखेज जवान ते मुश्किल सामान उत्ते पहुँचावन वास्ते आवाज कुदरत ये सामने पत्थर ही पत्थर ते सवार होवन। ये पत्थर मैं अल्लाह तेरे इरादे का पाबंद च करे ना तू बुलंद थीवन का इरादा करे से ये खुद ब खुद बुलंद हो वैसी है। मेरा खलील तो थले आवन का इरादा कसें करे सें खुद ब खुद ए जिमें रिमोट कंट्रोल होंदिया चीज़ा तो खुद ब खुद ए थले आवे सी जेले पत्थर आवे वत उते पत्थर मिट्टी जेड़ा समान ए रख तो बुलंद थी मणदा इरादा कर ए पत्थर खुद ब खुद बुलंद हो वैसिया। लेकिन मैं अल्लाह चाहदा ये पहला घर हिदायत वास्ते इंदी तामीर च किसी गैर मासूम दा हाथ न लगे। काबा इतना पाके जो इंदी तामीर च गैर मासूम दा हाथ लावना अल्लाह पसंद नहीं कीता। नबियां दे सुल्तान ने फरमाया आए अली तू इवें पाके जिवें काबा पाक है। ना काबे को निजासत छू सकती है ना है अली तेरे करीब बन सकती है। कोई है यो जिया जुर्रत आला जेड़ा ऐलान करके आखे के काबा है अल्लाह दा घर ते हिको है कमरा ना विंडो है ना एलुमोनियम लगी हुई है। तो लिहाजा मैडी कोठी है बंगला है 15-20 कमरे हैं अटैच बने हुए हैं मेहमान खान डाइनिंग हाल है। तो लिहाजा विच कितना कीमती मार्बल लगा पाए मैडा घर ढेर खुली है चौड़ी है अफजल ही है जैसे कमरे ढेर इन त्रे चार मंजिल ते अल्लाह दा इको कोठ है ना हाँ कहीं दी जुर्रत है जो आक सकद मेरा घर ई घर तो अफजल है। जिमें कहीं बंदे दे अंदर जुर्रत नहीं जो आके मेरा घर अल्लाह दे घर तो अफजल है। इवें कहीं दी जुर्रत नहीं जो कोई आक सके फिलाना बंदा अली तो अफजल है। हाय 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 बाद खुदा और मुस्तफा अगर कोई जात बुलंद है तो अबू तालिब दा बचड़ा अली है। और साड़ी आजान साडे अकीदे दी तर्जमानी साडा कलमा साडे अकीदे दी तर्जमानी साडी तलकीन साडे अकीदे दी तर्जमानी। जदा आजान देंदे आए कदा कोई बंदा मौलवी साहब देंदा पाए या मलंग आजान देंदा पाए कदा कोई पहले आदे अशहदु अन्ना अमीर अल मोमिनीन हर बंदा पहले क्या दे अल्लाह अकबर। पहली जात खुदा दी निंद्रावन पै गई है कुछ मोमिनीन को एडे उच्चे नारे ते बंदे को निंद्रा वंजे तो वत मेरे ख्याल च हाँ सलवात ताले आजा एक साडा दोस्त ही आलम दीन ही उहदे कोल इक बंदे आके मसला पुछा भी किबला अगर कोई बंदा पंजवीं ते छीवीं रकात च भूल वंजे तो क्या करे। ना लला बैठा हुआ कि अल्लाह के नाम ते दू देगा चढ़ा तले हाजा जो ये जे शोर ते नींदरा वंजे ओडू नियाज दिया देगा देवे भाई कोई उंदी होर सजा कोई नहीं। बुलंद आवाज नाल सलवात पढ़ो मोमिनी ने कराम जेड़ा बंदा अजान देंदा है पहले आदे अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह बाद चाखे अल्लाह अकबर बाद चाखे ना जेड़ा ही बंदा अजान देंदा है पहले क्या दे अल्लाह अकबर बाद क्या दे अशहदु अल्लाह इलाह इल्लल्लाह ओ हिको सजदे दे काबिले ओ हिको झुकण दे काबिले बिया कोई झुकण दे काबिल नहीं। ए नमाज जनाजा है ना आदे इन नमाज जनाजा कोने याद जेड़े चुप की थी बैठे वे नमाज जनाजा आदे हैं ना हर नमाज च तां रुकू भी होंदे ते सजदे ही होंदे होंदे ना एक जी नमाज है जो नमाज आखा से कयाम है न रकूए ते न सजदे। हाँ मेरा मोहतरम जड़ी नमाज है रकू ओ खुदा को झुकना है सजदे खुदा को झुकना है। अल्लाह दी जात पसंद ही नहीं करें दे कि मेरी मखलूक जो कोई तेरे अगे पिया होवे ते तू ओदे को झुकदा पिया होवे।
हाँ तू खड़े होके उन्दे हक च दुआ चमांग मैं अल्लाह कबूल कर छोड़े सा मगर सजदे दे काबिल उवो है जको डलदे रात अली झुकदे बतूल झुकदे सैयद सजाद झुकदा है। हर बंदा सजदे दे काबिल नहीं तभी तक घबरांदे ता नहीं पिया मोमिन इन कराम ला माबूद इल्ला हु ला मस्जूद इल्ला हु तेरे यार में इमाम ने फरमाया सिवाय उन्दे भी कोई सजदे दे काबिल नहीं। हाय अगर मौलवी साहब अजान देवे या मलंग होवे शिया जेड़ा शिया अजान पिया रहें दे पहले अल्लाह अकबर बाद इच अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह एडू जी जात मुस्तफा दी खुदा और मुस्तफा दे बाद अशहदु अन्ना अमीर अल मुमिनीना व इमाम अल मुत्तकीना जेड़ा सा कलमा पढ़ते हैं किवें पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयन न अलीयुन अलीयुन वलीयुल्लाह वसीये वसीये नी वसीयो कैसे है वसीयो या रसूलल्लाह नहीं वसीयो रसूलिल्लाह है व खलीफा ताहू नहीं व खलीफा तो हो ए ओ अमोमी गलतियन के जड़ियाँ अमूमन हर बंदा करें दे चूँकि कलमा पहले पहले झोली दे विच डाडा नाना माँ ओ सिखें दे और जिमें पिछू बजुर्गों की प्रोनाउंसिएशन आँदी पई होंगी वो सारी अगर नसल दर नसल मुंतकिल थेंदी रहंदी है घबरे तो नहीं में बैठे ना ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अली जन नहीं आखना अली युन कलमे च युन ने अली युन वलीयुल्लाह वसी नहीं आखना वसीयो रसूलिल्लाह व खलीफा ताहू नहीं आखना व खलीफा तोहू बिला फासल पहले पहले ला इलाहा इल्लल्लाह खुदा मुहम्मद रसूलुल्लाह बाद मुस्तफ़ा अलीयुन वलीयुल्लाह यानी कि साडा ए पक्का पीढ़ा जरा तलकीन पढ़ते हैं हैं पहले खुदा दी वहदानियत बाद च मुस्तफ़ा दी रिसालत बाद च अली ते अली दे यारा बचना दी इमामत ए जो हर बंदा दे हर कहंदा अपना अकीदा कदा डिठा ने जो मौली साहब दफन पिया थींदा होवे तां उंदे वास्ते तलकीन अलग दे कोई मलंग दफन थींदा पए तां उंदे वास्ते तलकीन दी कापी अलग दे कोई हे थोड़े कनु अलग दा दू तलकीना कई बंदे हकल मारिए जो मौली साहब अली तलकीन आने या मलंग अली तलकीन आने जे अगर हर कहीं दी कबर तक तलकीन हिके ता सारा दा अकीदा ही हिके के पहले जात खुदा दी दूजे मुस्तफा दी और त्रीजी जात मुर्तजा दी। हाँ अलबत्ता ए आख सकदे हो जो मारफत हर कहीं दी अपनी होंदी है सुजान पहचान मारफत मकाम बांधे सारे अली नल हन सारे अबूजर नहीं बने बांदे सारे अली नलन सारे मालिक अश्तर नहीं बने जेको अली जिया बहादुर अपनी फौज दा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनावे को मालिक अश्तर रखते ना हाँ कोई दर्जा है ही ना मारिफत अलहदा हो सकती है हर बंदे दा अपना जरफे हर बंदे दी अपनी इस्तताते हर बंदे दी अपनी फहम ते फरासत अकीदा हिको है पहली जात खुदा दी दूजी मुस्तफ़ा दे बाद त्रीजी जात मेरा मोहतरम पहले पहले खुदा बाद च मुस्तफ़ा खुदा और मुस्तफ़ा दे बाद असा शिया दी दीद ना आदम दे दर ते रुकी ना नूह दे दर ते रुकी ना इब्राहिम ना याकूब यूसुफ यूनुस ना ईसा मूसा कोई नबी सा को नजर नहीं आया बाद अस पैगंबर या अली नजर है या उन्दे यारा मासूम बचड़े अकीदे ते जिंदा रहवें इसी अकीदे ते अखां बंद करें ता नजात तेरा मुकद्दर मुशरिक अली मौत ना होसी मोमिन अली मौत होसी। अगर इसी अकीदे ते बंदा जिंदा रह गया जो पहली जात खुदा दिए मसला उस वेले बन दे जड़ा कुछ बंदे तरतीबा बिगेड़ दे देन खुदा को चाके मुर्तजा दी जाते मुर्तजा को चाके खुदा दी जाते मुस्तफ़ा को चाके मौला अली दी जाते अली मौला को चाके पाक पैगंबर दी जाते
तेरे अकल दी कम अकली हो सकती है और तेरे अकायद दी खुद सख्तगी और गलाजत हो सकती है। जेड़ा अकीदा अली ते अली दे यारा मासूम पुत्रा ने दसाए पहले खुदा बाद जो मुस्तफा ते अली दे यारा बचड़े ए हे मेरा मोहतरम और हर शिया सदमावन वाला हर अमीर उल मोमिनीन अली द मुहिब हुंदा इयो अकीदे इसी अकीदे ते जिंदा रहणे इसी अकीदे ते अखां बंद करणियां और इयो अकीदा वंज के कब्र च सुणावणा है इयो अकीदा तेरी सारी नजात दा ज़ामिन होवणे घबरांदे तनी वे पैना चा ता लिहाजा मेरा मोहतरम इतना जरूर याद रखना इतना ज़रूर याद रखना कि अमीर उल मोमिनीन अली नाल असा सारे मुहब्बत करेंदे हैं तुआडा साडा मौला अली नाल ताल्लुक केड़े मेरा मोहतरम इतनी जो मुहब्बत करेंदे हैं तुआडा साडा अमीर उल मोमिनीन नाल रिश्ता केड़े अली अली अमीर उल मोमिनीन नाल सादात दे तडू रिश्ते थी गए जो औलाद अली भी हैं ते अमीर उल मोमिनीन अली दे शिया भी हैं इतात गुजार इन्ना यानी रिश्ता पूरी उम्मत नल अली मौला दा ए है कि अली है आका ते बाकी सारे हैं गुलाम अली है सरदार ते बाकी उम्मत रैयत जेड़े रैयत इन ओ ता सिर हलामेन चाहना जेड़े सरदार मने दिन अपने आप को मने न पाए लेकिन स्वादा साडा ताल्लुक अली मौला आका असा गुलाम अली सरदार असा रैयत असा नौकर अली मौला ये तो वाद के कोई बिया रिश्ता है तो कोई बंदा हाथ खड़ा करे भी नहीं मैं मौला अली दा कुछ ढेर लगदा सिवाय गुलामी दे सिवाय नौकरी दे सिवाय रैयत दे कोई बिया रिश्ता है थोड़ा साडा मोमिनी ने कराम ए दसो नौकर दा काम होंदा आर्डर करना या गुलामी करना हाँ तुसा सारे माशाल्लाह जमींदार माल डंगरां ले आए बैठे हो अगर कोई बंदा तनख्वाह दे उते कहीं को खड़ावे कि मेरे माल दा घा पानी सब कुछ तें करनी है डेरे ते बुहारी शुहारी चार पहिया ये वो ते वो बंदा सुबह थी वे ते सरदार को आके सरदार साहब मैं जरा मसरूफ बैठा नौकर पिया दे ए देरे तू बुहारी भुआए चा बाद पाँच मिनट बाद आके गर्द उठ सी तुरकाई मराए चा बाद लाजे दे बाद आके मेहरबानी करे डात्री चाही वजे ते घाई कपी आवे ते टोकई कराए चा ते माल को घताए चा तुसा दसो सरदार कितने दिन बर्दाश्त करे सी जी ओ भाई गुलाम गुलाम दा नौकर दा काम क्या होंदा है सरदार ते आर्डर करना या सरदार दा आर्डर मनना जी क्यों चुप थी दे मैं देवे तुहाडे सारे ताल्लुकात इथों खराब थीवना शुरू थी वैसे हुण तक तो माशाल्लाह चंगे लगे हैं हुण इथों थोड़े थोड़े ताल्लुकात पतले थीवण पए वैसे ओ भाई नौकर दा काम क्या होंदा है आर्डर करना या आर्डर मनना हैं मेरा मोहतरम लाज़बाद आके सरदार साहब मंजी को चुआए चा दूध शुद्ध ना जी ते चाह ही बनवाई आवे मैं थका बैठा जी ये नौकर दी क्या बात है ये सरदार मेरे ख्याल च सरदार दा हक बन दे जे को उल्टा करके लटका के मारे जेड़ा एजा नौकर होवे हैं मेरा मोहतरम औखे वेले मलकल मौत है असा हकल मरे सो मौला बिस्मिल्ला तशरीफ घेना हो बस अमीर उल मोमिनीन आओ के मलकल मौत कोई में झिणक दे के अक्सन हट जा परा ये को कुछ नहीं आखना ये मेरे मनन वाले असा कबारी जो पहुंच गए हैं तारीकी है अंधारा है गर्मी है असा मौला को हकल मारिए मौला जल्दी आओ मेरे को गर्मी थी थी पई है मौला जल्दी आओ अंधेरा है आओ मेरे को रोशनी कर लो माशर दनी चढ़े गर्मी है नेजे बराबर सूरज ऐ मौला जल्दी तशरीफ घेनाओ ए लिवाउल हमदा साया मेरे सिर ते बनाओ माशर दी त्रे लगे ऐ मौला जल्दी करो जाम कौसर दा मेरे वास्ते घेनाओ सडवेंदा नौकर उम्मीदा सरदारानियां रख दें तू औखे वेले अली को सडे अली आवे सी कदई सोच ही जद अली सडे दे मैं वेंदा रांदा या कोई ना जेड़ा मौला अली दी मर्जी ते दो रकात नमाज नहीं पढ़ सकदा ओ यह दे जो मैं अली दा नौकर
जड़ा पांच मिनट नींद्र कुर्बान नहीं कर सकदा हो ये आहद है मेरी मर्जी कहें को जन्नत वन्यान देवा या न मन्यान देवा। हर बंदा शिया कौम इज कसीम नारे वल जन्ना बना वदे जे कोई देखो जैकटी भरी वदे जन्नत दे टिकटा दी। मेरी मर्जी ही को देवा न देवा मेरी मर्जी इधे कलो खस गिना मेरी मर्जी है एक जन्नत दा पूरा मुरब्बा दिती वन्या। मोमिन जन्नत नहीं वंडनी अमीर उल मोमिनीन वंडनी है। हद हो गई है हर बंदा जेबा भरी वदे जैंदी मर्जी आके जेको जहन्नम चा पहुंचावे जैंदी मर्जी आवे जेको जन्नत चा पहुंचावे। क्या ख्याल है अल्लाह आप जन्नत जहन्नम वंडिया तो वंड सकदा हा जरा बना सकदा है वो वंड नहीं सकदा। अल्लाह क्यों मौला अली दे हथे तकसीम रखिए अल्लाह जानदा हा अली आदले ते अली मेरिट ते फैसला करें दे मेरिट ते। मोमिनिन जड़े तुसा आए बैठे वे मेरे को तुसा दसो नौजवान बिलखसूस तुसा बोलो थोड़ी जिंदगी दराज होवे तुसा ढेर सारी जिंदगी गुजारनी है तुसा दसो थोड़े नज़दीक शरीफ ते कमीना बराबर इन थोड़े नज़दीक लुटन वाला ते लुटीजन वाला बराबर इन थोड़े नज़दीक नमाज पढ़न वाला ते बेनमाज दूहे बराबर इन थोड़े नज़दीक शराब पीवन वाला ते सादा गर्म पानी पी के मौला दी इताअत करन वाला बराबर इन थोड़े नज़दीक माह रमजान च रोज़ा रखने वाला ते चौक च खड़ के सिगरेट ला के मुछा कुता देवन वाला बराबर इन थोड़े नज़दीक गाने सुनने वाला ते कुरान दी तिलावत सुनने वाला बराबर इन। क्या थोड़े नज़दीक मस्तूर जड़ी सारी जिंदगी जनाबे आलिया दी मोहब्बत च घर बहर नहीं निकली ते भाई ओ है जेरी खुले वाला नल बाजार च मटर गश्त करेंदी रही है। क्या थोड़ी निगाह च बराबर इन क्या मोमिन दी निगाह च शरीफ ते कमीना बराबर इन जदा शरीफ ते कमीने को मोमिन बराबर नहीं आक सकदा अमीर उल मोमिनीन अली की में बराबर आक सकदा है। याद रखे मोमिनीन कराम अली शरीफ दा इमाम है अली गैरतमंद दा इमाम है अली दयूस बे नमाज ते मुशरिक दा इमाम नहीं अली मोमिनीन दा इमाम है। हाँ जिता अली जी जात हाय करात हजार रकात दे दो हजार सजदा हर रात हजार रका ते दो हजार सजदा ते सतारह रकातां वाजिब थी गई ते यारह रकातां तहज्जुद अलियां थी गई टोटल नवाफिल मिला के इकवंजा रकात बन गई इकवंजा रकात दा एक सौ दो सजदा वो हो गया दो हज़ार सजदा ए दो हज़ार एक सौ दो सजदा जैदा इमाम एक रात च देवे ते मनण ला दो रकात न पढ़े ए केड़े नक्ते आ दे जो मैं अली दा गुलाम हाँ ये केड़े मुँह ते अहदा वदे जो मैं अली दा कुछ लगदा हाँ नहीं मेरा मोहतरम भावें मैं आवा तो थोड़ी चापलूसी कर वा ते थोकू अबूजर ते कंबर दिया टिकटा दे वन्या अबूजर बन दे किरदार नाल कंबर बन दे किरदार नाल किरदार दसेंदा रहंदा जो इंदा मिजाज अली नल मिलदे या दुश्मन अली नल मिलदा रहंदा है। अमीर उल मोमिनीन अली को असा सियासी रहबर बना गिदे के जिमें लोग पिन्नन मंगण आले वेंदन सियासियां दे बूहे ते डेरे सलामत हमेशा दे बाख बचड़ा दे शहर बधी जन वो जल्दी जल्दी जेब बिचो हथ मार के हज़ार पाँच सौ कट दें दे असा समझी खड़े हैं भाई अस अमीर उल मोमिनीन अली दी खुशामद जो करे सो ना अली खुश थी कि जन्नत दी टिकट कट दे सी अली खुशाम दियाँ को जन्नत नहीं देवनी इर अली इताअत गुजारा नु जन्नत देवनी है। जिन अमीर उल मोमिनीन अली दे हुक्म दे को सर झुकाए आप दसो अली तू चंगा सरदार कोई बिया नजर आंदा नहीं ओ मोमिनीन तुसा दसो अली तू चंगा सरदार कायनात च है ओ केड़ा बद नसीब है सदवावे गुलाम ते अली जे सरदार दी गल न मनेंदा हो हैं अली तो कोई चंगा सरदार मिल दई ता ओदी मन जे अली तू चंगा सरदार बिया कोई कोई नहीं ता वत अली दी मन बिया कहीं दी न माने। मोमिनीन कराम जितना सर झुकेंदा वैसे उतना खुदा दी निगाह च बुलंद हो से अली दे बचना दी निगाह च बुलंद हो वड़ी तिखे मुकदी है जिंदगी वड़े वड़े सेहतमंद हटे कट्टे
अचान नक में थोड़ी जी तबीयत खराब थी है टेस्ट वन कराने हाँ जी वो तो 90% कैंसर तेरे वजूद फैल गए यो कुछ देर लगती सारी जिंदगी कहते सिरी च दर्द नहीं पिया हिक्के लहजे दे विच हिक्का बीमारी पौंदी हिक्के अटैक नाल हमेशा हमेशा कहीं नहीं रावना मुख्तसर जिंदगी भी हुसैन नाल अपना मुआमला ठीक कर करबला अल्लाह नाल अपना मुआमला ठीक कर मोमिनीन कराम अगर दुनिया के अंदर एक सजन नाराज़ होवे उको सब मनेंदे हैं वला वला दर ते वेंदे हैं शादी का मौका होवे ना आवे कल्ले नहीं वेंदे परदादार नाल गिन के वेंदे हैं मामा रुस गए चाचा रुस गए नहीं आंदा तो को अपने सजन एडे प्यारे लगते हैं बतूल द पुत्री तो तेरा सजन है जड़ा परदे गैबत च बैठे जमाने के इमाम को क्यों राजी नहीं करेंदे असा जदन ही नाराज़ करेंदे हैं बतूल के बचड़े को नाराज़ करेंदे कदा सोचने जड़ा परदा गैबत च बैठे सारिया रोजाना दबर जल्द वेंदियां तो फरिश्ते लिस्टा चाह के तेरे बारहवें इमाम के अगू मान रख दें फिलहाल मोमिनी अज फजर ले नहीं पढ़ी फिलाई नहीं पढ़ी फिलाई नहीं पढ़ी तुसा दसो मोमिनीन तेरे बारहवें इमाम के दिल से के गुजरती हो सी कोई नमाज न पढ़ने बंदा फन्ने खान बन वेंद बगैर इलेक्शन के चेयरमैन बन वेंद बगैर वोटों के इंसान यूनियन नाजिम बन वेंद या चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर बन वेंद सर झुके से चा बारहवा दुआ देसी आ ते हुसैन नक्सी भला हो भी मेरी मेहनत बचावन वाला करबला च दीन ही बचे भाई किश बची है तुसा दसो मोमिन दीन च किश है नमाज़ है रोज़ है हज है ज़कात है जुम्मे है भाई किश है पियो माँ का एहतराम धी भेण का हक न धी भेण का हक देंदे हैं न पियो माँ का एहतराम करेंदे हैं न जुम्मा पढ़ते हैं न नमाजा पढ़ते हैं करबला च दीन बचे दीन कैको हुसैन बचा दिता है वो आजादारा को बचा दिता है अकबर दे बाद तुस अमल न करे सौदा कौन करे सी मोमिनी ने करामी दीन की कीमत हुसैन कल पुछ जदा चढ़े डह मुहर्रम दी एक पासो अकबर दी लह दी दाढ़ी बे पासो अल्लाह दा दीन इवें पुत्र दे पासे देख के दे टुर वन मेरी निभ वैसी आ मरहबा बड़े दर्दां ले आजादारो अपने गम च कदा न रहो तुस फजाइली मुहब्बत नाल सुनाए तुस करबला अल्लाह दा पैगाम ही मुहब्बत नाल सुनाए खुदा रा अपने दिल के अंदर मुहब्बत पैदा करो नफरत को साफ कर छोड़ो तेरे दुश्मन बे ढेर हैं अपने दुश्मन न बनो दुश्मन को मौका न दो अगर घर दियाँ दीवारा न ढावन तो कुत्ते कदें ही नहीं टपते रहते अपने इतिहाद को कमज़ोर न कर हर बंदा अकायद की उस मंजिल से न मने जो को पता ही न हो जो मैं आहदा क्या खड़ा हाए सको अल्लाह ने हुसैन दिते ते बिन मंगे हुसैन दिते हुसैन की कुर्बानी की कदर तुसा असा न करे सो तो उवे करे सन जेड़े तेरे सामने जलूसा दे सामने झोलियां पत्थरां दियां भर के नुकीले पत्थर आके अज भी तेरे सारे च मारन वास्ते तैयार हैं नहीं नहीं ये हुसैन दे मिशन और मकसद की हिफाजत तुसा करनी है असा करनी है मोमिनीन कराम जदा डिठस जो अली अकबर की जवानी नाल ही नहीं बचता बददीद पई है ओंदे बाजुआ ते जेंदे आसरे ते ज़ैनब करबला दे जंगल आई हाई मरहबा मैं ना नहीं चाया मैं ना नहीं चाया भाई जान मैं यो कुछ आखे जेंदे आसरे ते ज़ैनब करबला हाई हाई इंदा मतलब है मेरी कौम दा बच्चा बच्चा ते चिट्टी दाढ़ी वाला बुजुर्ग जान दे जेंदे आसरे ते ज़ैनब आई हाई हुंदा ना अब्बास मरहबा मैं तो दुआ ही दे सकदा ए अखा अपने गम च कदा ना रहवें मेरा अल्लाह जिस हुसैन दे आजादार वसदन शला कोई गरीब ना होवे जे तो वसदन अकबर दे बाबे को रोवण वाले शला उन्हां दे घर च कोई मरीज ते दुख ना होवे जदणी रोवेन ज़ैनब दे भिरा दे गुरबत ते रोंदे रहवेन अपने दुख च कदा ना रोवेन जदा डिठस ना अकबर दी जवानी अब्बास दे बाजुआं नाल ही नहीं बचदा वड्डा दुख लफ्ज पिया आहदा दिल दुख ने ता माफ कराए जदा डिठस ना अकबर ते अब्बास दी जवानी नाल मैं इंजा का अकबर दी जवानी ते अब्बास दे बाजुआं नाल ही नहीं बचदा वतदीद पई इस ज़ैनब दी चादर नौजवानो नौजवानो बंदा बंदा भेरावां दे कत्ल भोल वेंदे गल सुनाए भेरावां दे कत्ल भोल वेंदे न भेणी दे तमाचे नहीं भुलदे इवें है ना ए गैरत नाल है ना ताल्लुक भेरावां दे बंदा कत्ल माफ कर लेंदा है कदा भेणी दे तमाचे नहीं भुलदे रहंदे आप दसा देखण वाला सजा रुखसार हन मासूमा दे
तमाचे मारण ला बाबे दा कमीना कातिल सेले के शेमर बे दुख्तरे हुसैन जद बाबे दा कातिल मसूमनो एडा जुलम दा तमाचा मरेंदा आजादारो किस्मत भेण ते भिरा दी मसूमा ते अली असगार जितने छोटे अन उम्मत उतना ढेर मारे असगर दे गले तो हुर मिल दा तीर वड़ा हा मसूमा दे मौत तो शिमर दा हाथ वड़ा हा मरहबा मरहबा हाय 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 क्यों हाथ बनदा है शल अपने गमज करा न रोए मैं वल्ला दा असगर दे गले तो हुर मिल दा तीर वड़ा हा मसूमा दे रुखसार तो शिमर दा हाथ वड़ा हा आजादारो जीवे जो तमाचा लगदा हा मैडो लिखाए तर्जमा इशारे नाल करना चाहदा जीवे जो तमाचा लगदा हा मसूमा दा मुंह मुड़वेंदा हा आदि आई जालिमा बाबई मैडा मरे तमाचे मैनु वदा मरे मरहबा मरहबा अपने गमच करा न रो आजादारो जद मजलिस मुके ते घर वने ते सामने तेरिया धिया चादर लहे दिया पया होवे अगो वल वने के बचड़ा इंसाफ न लसा केड़े जेवर इन जेड़े पवी दे भी औखे केड़े जेवर इन जेड़े लहदे औखे मरहबा चल अपने गमत कदा न रो ओ मेरी कौम दा गैरत मंदा मैं ता दुआई दे सकदा हा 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 तो सा सफेद रेशो मैं थोड़ा नौकरा हाथ न जोड़ो मैं वल्ला दा थोड़ी मुद्दत गुजर गई है जिंदगी गुजर गई है ज़ैनब दे भिरा दे गुरबत रोंदिया थोड़ा एहतराम है तो को जमाने दा इमाम कदर दे निगाह नाल रे दे मेरे सामने अपील करे ना सफेद रेश हाथ न जोड़े करो तोड़ा बड़ा मकाम है इतना पूछे बचड़ा केड़े जेवरिन जेड़े पवींदे औखन ते लहदे औखन तेनो अपनिया धिया डसे सन बाबा जिन्ना दिया कुंडिया होंदिया है ओ पवींदे औखन ते लहदे औखन शिमर दे हाथ त्रुट पावे ना जड़ा मसूमा दे दुर च हाथ पाता है मैं नहीं जाड़ा से पढ़ते हैं चाहता है तलिया पटी दिया आइया चाहता है मसूमा दिया तलिया पटी दिया आइया दुर लह गए रात वह पाई सदके मरहबा वाह भाई वाह हक याद आ कर छोड़ा ने आजादारो बड़े कोई दर्द आले आजादारो शल अपने गम्मत का दहन रहो इवें हक बढ़दा हा सादात दे गुरबत रोवणदा आजादारो रावी आदे मैं डिठे सुन के रोए आजादारो सुन के रोए आदे मैं डिठे बच्चे हे कई ते मंजर त्राए हाल मरहबा आदे बच्ची ही काये ते मंजर त्रायन मैं केड़े मैं परसा घबरावना नहीं मैं उतना मसे परसा जितनी थोड़ी हसरत आदे बच्ची ही का मंजर त्रायन केड़े त्राए मंजर पहले सुन गिनाए पीछे रुआए आदे त्राए मंजर रन कन्ना चो रात रुखसार लाल ते दामन को भा लग गई हाय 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 मैं कायनात कुर्बान कर छोड़ केड़े दुखे मंजर इन मैं वल्ला दा दे बच्ची ही का मंजर त्राए आन रुखसार लाल कन्ना चुरात ते दामन को भा भावेड़ गई आई हमीदा दे मैनू तरस आया है मैनू तरस आया है जो बच्ची दे दामन दी भा बुझावा अदे मैनू तरस आए जो मसूमा दे दामन दी भा बुझावा आदे मैं बच्ची आले सुन आराम नाल बैठी बचड़ा आदे मैं बच्ची आले पासे भजना शुरू कीता है एडी डरी वधी आई शिमर दे तमाचा दी
हाय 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 मसूमा समझाए मैनू तमाचे मारन पिया दाए रुक के सुनाए आजादारो दुआ मंगी कर जेड़ी तस्सी होवे शाला भजना न पोवे हमीद मरदा ए हुसैन दीदिया ओ पानी पीती वदा ए त्रै जिया दी तस्सी आई के तक भज सकदी आई चंद कदमा ते इवें झड़िए जिवें नमाजी सजदे चवेंदे आदिया मैनू हाथ न लावे मैं हुसैन दे धिया मैं सैयद मरहबा चल अपने गम्मत कदा न रोवे आदे मखदूमा मैं तमाचे मारन नहीं आया मैं तेरी मदद करन आया मसूमा दिए केड़ी मदद करन आया आदे मैं तेरे दामन दी भा बुझेदा तड़प के आदिए भा न बुझा मैनू नजफ दा रस्ता दसा आदे बीवी नजफ के वन करे से आदिए मैं डाडा डाली रह दे वन दसे सा हुसैन मारा गए ज़ैनब दीवान खोल गए आदे को धिया पारे वदिया वही नहीं